हाय, वेलकम टू आस्क मी व्हाई सीरीज। हम सभी ने कभी ना कभी हिकअप्स को या हिचकी को महसूस किया हुआ है। हमें मालूम है कि एक अनप्लीजेंट और अनकंफर्टेबल फीलिंग होती है, पर हमने ये भी सोचा है कि हिकअप्स हमें आते क्यों हैं। दरअसल होता ये है, हिकअप का संबंध होता है डायफ्राम से, और डायफ्राम का संबंध होता है रेस्पिरेटरी सिस्टम से। हमारा डायफ्राम एक ऐसा ऑर्गन है जो रेस्पिरेटरी सिस्टम में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जब डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट करता है तब हम सांस को अंदर की ओर लेते हैं, जब डायफ्राम रिलैक्स करता है तब सांस को हम बाहर की ओर छोड़ते हैं। कभी कभी जब हम एक बड़ा डिनर या बड़ा लंच लेते हैं तब हमारा स्टमक डिस्टेंड करता है, और स्टमक के डिस्टेंड करने पर उसके पास में प्रेजेंट डायफ्राम में इरिटेशन होता है, और डायफ्राम में इरिटेशन होने के कारण डायफ्राम तेजी से कॉन्ट्रैक्ट करने लगता है, और डायफ्राम के रैपिड कॉन्ट्रैक्शन के कारण हमें अक्सर खाना खाने के बाद हिचकी वाली फीलिंग आती है। कई बार जब हिकअप लंबे समय तक चल रहे होते हैं तो ये एक सीरियस बीमारी की तरफ इशारा करता है। ये बतलाता है कि कहीं ना कहीं डायफ्राम में या रेस्पिरेटरी सिस्टम में या नर्वस सिस्टम में कोई ना कोई डिसऑर्डर है जो डायफ्राम को इरिटेट कर रहा है। तो याद रखिएगा, शॉर्ट ड्यूरेशन के हिकअप्स चिंता का कारण नहीं है, ये एक टेम्परेरी डायफ्राम का इरिटेशन है जो जल्द ही ठीक हो जाता है। लेकिन यदि हिकअप्स बार बार आते हो और लंबे समय तक रहते हो तो डॉक्टर से संपर्क जरूर कीजिए। हिकअप को या हिचकी को शांत करने के लिए हमने कोई ना कोई रेमेडी का इस्तेमाल किया हुआ है। सबसे बेहतर उपाय है सांस को रोक लेना, और सांस को रोककर 10 तक काउंटिंग कीजिए, उसके बाद सांस को छोड़ दीजिए। होता यह है, वैसी कंडीशन में जब आप सांस को रोकते हैं तो आपके लंग्स के अंदर CO2 का लेवल बढ़ जाता है, और CO2 का लेवल बढ़ने पर डायफ्राम अपने आप को रिलैक्स करता है, क्योंकि उसे CO2 को बाहर निकालना होता है। तो जो डायफ्राम के जर्की कॉन्ट्रैक्शन थे वो बंद हो जाते हैं। हिकअप का संबंध नर्वस सिस्टम से भी होता है, तो वैसी कंडीशन में जब हिकअप्स बगैर किसी कारण के आते हो तो हमें डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए।